15 मई के बाद बीम कास्ट नहीं होगा। 15 मई तक बीम कास्ट कर लो, जब तक ऊपर बीम कास्ट मत करो एक भी। तो फिर इन्हें उठाने के लिए भी चाहिए 1 महीने बाद ये उठेंगे हमारे। दिक्कत वही है ना कि पिछली बार नीचे रखे नहीं रह गए सारे बीम। हाँ, अभी हफ्ते में वो रह कहते हैं जाएगा। दूध का जला मट्ठा भी फूक फूक कर पिया। वो हाल हमारे डीपीएम साहब का हो रहा है अभी। क्योंकि फाइल लेवल पे चढ़ा है ना, तो पानी पे आ सकता है दिन बिल्कुल आएगा। उधर से ज़्यादा पड़ता है।